टिनी ड्रॉप टिनिटस रिलीफ स्प्रे के बारे में आप लोगों से बहुत सारी बातें, बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी डिटेल्स शेयर करने वाला हूं दोस्तों। ये दोस्तों टिनी ड्रॉप टिनिटस रिलीफ स्प्रे है दोस्तों। ये रिलीफ स्प्रे का काम होता है टिन टिन वाली जो साउंड कानों में गूंजता है दोस्तों, आपके कानों में काफी ज्यादा आवाज गूंज रहा है, आपके कानों में आवाज जो होता है बहरेपन में बहुत ज्यादा आपके आवाज में जो होता है ना नेचुरल साउंड उसमें कमी आ रहा है, या फिर आपके कान खराब हो रहे हैं, आपके कानों में काफी दर्द कर रहा है, या आपके कानों से पीप बह रहा है, कानों में इन्फेक्शन हो रहा है, इस तरह की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए दोस्तों ये ट्विनी ड्रॉप्स का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। ये स्प्रे होता है, इसे कानों पे डायरेक्ट आपको स्प्रे करना है। ये आपको दिन में 2 बार स्प्रे करना है, आपको इसे सुबह के वक्त भी स्प्रे करना है और एक शाम के वक्त भी स्प्रे करना है दोस्तों। अगर आपकी प्रॉब्लम ज्यादा है तो आप इसे 2 से 3 बार भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये एक ऐसा स्प्रे दोस्तों जो कानों से टीन टीन वाली साउंड, कानों में जो झंझनाहट वाली आवाज आती है, कानों में दर्द होता है, आपके कानों में बहरेपन की प्रॉब्लम हो रही है, सुनने की ताकत में कमी आ रही है दोस्तों, तो ये ड्रॉप्स आपकी मदद करता है दोस्तों। ये स्प्रे होता है, आपको इसे एवरीवन को इसे यूज करना है दोस्तों। इसके जरिए लाखों लोगों को बेनिफिट मिला है और काफी अच्छा बेनिफिट मिला है। आपको 10 से 15 दिनों में ही कमाल का बेनिफिट इसके जरिए मिलेगा। बस आपको इसे हर दिन इस्तेमाल करना है। जब आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करोगे ना तो काफी अमेजिंग, काफी बेहतर रिजल्ट आपको मिलेगा। जितने भी सुनने में आपकी प्रॉब्लम हो रही है, आपके सुनने की ताकत में बहुत ही ज्यादा रुकावट आ रहा है, तमाम प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। टिन टिन वाली साउंड भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आपको एक रिलीफ फील होगा दोस्तों। इसे हर दिन इस्तेमाल किया करो, एवरीवन को यूज करना है इसे। कुछ दिनों में ही आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो वीडियो का मैं यहीं पे एंड करता हूँ। आई होप अगर आप लोगों को मेरा इन्फॉर्मेशन पसंद आया, अच्छा लगा, प्लीज दोस्तों मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप दोस्तों मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया, प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब के लिए बाय बाय दोस्तों।